दुनिया के लगभग 50% लोग सोते वक्त खर्राटे लेते हैं, लेकिन ये लोग सोते वक्त खर्राटे लेते क्यों हैं? और नाक बंद करने पर इनका संगीत बंद कैसे हो जाता है? समझो, होता क्या है कि जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और फिर विंड पाइप से होते हुए छाती तक जाती है। अब जब हम जगे होते हैं तब हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है। मतलब अब हम घूमेंगे फिरेंगे काम करेंगे तो शरीर की हर चीज हिलेगी। पर जब हम सोए हुए रहते हैं तब हमारे सारे मसल रिलैक्स होते हैं, तो गले के भी मसल आराम करेंगे। इसी की वजह से जहाँ से हवा जाती है वह जगह थोड़ी सिकुड़ जाएगी। अब जब हवा अंदर आएगी तो जगह कम होने की वजह से यहाँ प्रेशर बनेगा और प्रेशर की वजह से रिलैक्स मसल वाइब्रेट होने लगेंगे, जिसके बाद कानों को प्रफुल्ल और दूसरे की नींद को कूल करने वाला संगीत चालू।